राम राम सारे भैया ने कहते हैं आशा कर तुम अच्छे होंगे। आज हम फिर देखिए पूछते हैं क्या भारत का पक्षी कौन सा है। पहली बार पूछा था जानवर, अब पूछ रहे हैं पक्षी। देखिए क्या जवाब मिलता है, आइए सुनिए। जा बताओ भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है। कौवा। कौआ है। अच्छा दूसरा बताओ। नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी है। हाँ। सही जवाब। हाँ। उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में तेरी माई के चूलों माओ तरफ बहन के चौदह महावीर वाला करा मैया के